ये एम्पल ट्रेल की ऑटोमेटिक स्कूल बेल है। इसका बेस्ट फीचर है, इसमें क्यूआर कोड है। क्यूआर कोड को स्कैन करके हम सीधे वेब पेज पर जाते हैं, जिससे हम इजीली सेटिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं पीरियड नंबर्स। और इसको इजीली कोई भी कॉन्फ़िगर कर सकता है, कोई भी ऑपरेटर, कोई भी टीचर, कोई भी कर सकता है इजीली। और इसमें वॉइस अनाउंसमेंट भी होता है अकॉर्डिंग टू पीरियड नंबर।